it's me Afreen and welcome to my YouTube channel Fun Station. तो आज हम जा रहे हैं घूमने दुधिया, जो न्यू जलपाईगुड़ी से 33 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। ये बहुत ही बेहद ही खूबसूरत जगह है, आपने शुरू में देखा ही होगा। तो आप बस हमसे जुड़े रहें और सफर का मजा लें। फाइनली हम लोग दुधिया पहुंच गए और आप देख सकते हैं यहाँ का नज़ारा बेहद ही खूबसूरत है। Mm-hmm.